औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि तमाम भाई खैर खैरियत से होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। आज हम जिस दवाई के बारे में जानेंगे उस दवाई का नाम है एसिफाइल। ये एक खांसी का सिरप है जो बड़े और बच्चों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल कुछ इस तरह से है कि ये छोटे बच्चों के लिए 3 टाइम इस्तेमाल किया जाता है, एक एक चम्मच सुबह दोपहर शाम के हिसाब से। और बड़ों के लिए भी ये 3 टाइम इस्तेमाल होता है, लेकिन इसकी डोज़ ज़्यादा की जाती है, 2 चम्मच सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम। इस दवाई को बनाने वाली कंपनी का नाम है नबी कासिम इंडस्ट्रीज़। ये एक मल्टीनेशनल कंपनी है और बहुत ही अच्छी कंपनी है। इस दवाई को कुछ दिन लगातार इस्तेमाल करने से जो खांसी है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है, मरीज़ बिल्कुल ठीक हो जाता है। और ये हर तरह की खांसी के लिए मुफीद है, चाहे वो बगल हो चाहे वो खुश्क हो। और अगर किसी का चेस्ट इन्फेक्शन में भी इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। अगर मरीज़ का मतलब कि चेस्ट ख़राब है, छाती पे बगल जमी हुई है, तो ये उसके लिए भी बहुत मुफीद दवाई है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।